टॉट्स एंड मॉम्स में आपरो स्वागत है। आज रा वीडियो में आपा देखांगा हल्दी वारो दूध या सुनेरो दूध किस तरह बनावे। आपी जाना यो सर्दी खांसी रो रामबाण घरेलू इलाज है अने एक बार ऊपर रा टाबरा ने दे सका। हल्दी में कई वे कर्क्यूमिन वे जो हल्दी ने खास बनावे। अपना साग में कई भी खावानी चीज में आपा हल्दी नाखा तो मन में कलर तो आवे जे ने साथ ही साथ अंडा औषधीय गुण भी वे। आपा ने 2 दाण सुबह नाश्ता रे टाइम ने राते हुता टाइम जतरे सर्दी खांसी ठीक नहीं वे वतरे दे सका। मोटा मन का बातें भी हाउ रे भाई आप पानी में हाकर री जगह नहीं ऑर्गेनिक गुड़ भी नाखी सका। एक बर्तन में 1 कप दूध ले लांगा। अब एनी में नाखी देंगा या हल्दी कई वे अणियू आप रे एकदम आराम मिले। छाती में जमे तो का कफ साफ वही जा न खून भी साफ करे। ना में काली मिर्चा नाखी देंगा जणियू भी तुरंत आराम मिले। संक्रमण लड़े न या तो कीटाणु नाशक भी है। जोइस तो यार सर्दी खांसी रो रामबाण घरेलू इलाज है। अठे मु यो बताई दूं कि दूध में हल्दी मिलावाऊं कई वे कि हल्दी में जो मौजूद कर्क्यूमिन वे नी वो बढ़िया असर करे। अणीज बातें अने दूध में मिलानो जरूरी है, पानी में नहीं मिलानो। अणी में आपा स्वाद रे वाते थोड़ी खाकर नाखी दांगा पचा ने आपस में हाउ बढ़िया मलाई ने अबे आप ही रखी दांगा ने उबलवारे वास्ते। करीब 5 मिनट तो आपने लागी अने उबालवा में जती है। कई वेगा कि जो भी सब आप ही नाख्या है नी में हल्दी न कारी मिर्चा सब रो स्वाद अने दूध रे महीने एकदम बढ़िया आई जाएगा। अने पचे अने थोड़ी देर राखी ने अने आप ही छाणी दांगा। छाणवा कई वेगा कि कई मोटा मोटा वेगा चिबाने रही जाएगा अने आपने अबे गरमा गरम पी लेनो है। यो त्यार है आपरो हल्दी वारो दूध। आशा है कि यह रेसिपी आपने चौकी लगी वेला। आप और भी रेसिपी देखी सको मारा ब्लॉग पे www.thoughtsandmoms.com पे। आपका कोई सुझाव है तो आप माने कमेंट बॉक्स में लिखिन बताई सको। नमा और भी बढ़िया बढ़िया रेसिपी डाबरा रवाते लेन आवानी चैनल पे तो सब्सक्राइब करनो भूल जो मती। न माना जो दुकान है shop.thoughtsandmoms.com पे बटे टाबरा रे नवणारे मारे वाते बढ़िया बढ़िया ऑर्गेनिक फूड मिले तो बटे देख जो जरूर न कहीं खरीद जो जरूर। राम राम सा बेर मलाला।